नमस्कार दोस्तों, मैं सुनील कुमार सिंह repairmymobile.in में आपका स्वागत है। दोस्तों ये आपका पंप मशीन है जो कि OCA प्लस लेमिनेटर में दोनों में काम आता है। तो इस पंप मशीन का आज आपको हम डिसेंबलिंग करके दिखाते हैं। ये पंप सेट आपको OCA प्लस लेमिनेटर मशीन के संग आएगा और ये रही इसकी अटैचमेंट। ये पंप आपका 30 लीटर का पंप है, बहुत ही हाई कैपेसिटी का पंप है ये। इस मशीन को मूवमेंट करने के लिए आपको 2 व्हील दिया गया है जो कि आप यहाँ पे अटैच कर सकते हैं तथा ये एक स्टैंड दिया हुआ है जो ये सामने में लगा सकते हैं यहाँ पे, और इसको लगा के आप किसी भी तरफ किसी भी डायरेक्शन में आप इसे मूव कर सकते हैं। और ये आपका यहाँ मीटर दिया हुआ है जो कि सिलेंडर कैपेसिटी के बारे में बताते रहेगा। ये आपका मोटर है, इसी मोटर के द्वारा इस कंप्रेसर में हवा फील होगा और इसी से आपका लेमिनेटिंग मशीन और OCA मशीन रन करेगा। तो दोस्तों ये इस तरह का पैकिंग में आएगा। ये बबल रिमूवर प्लस लेमिनेटर है। आपको इसमें इस तरह का चारों ओर लॉक मिलेगा, इसे चाइनीज लॉक कहते हैं। इस तरह का पैकिंग में ये आपका प्रोडक्ट मिलेगा। अब इसे डिसेंबल करते हैं। ये आपका सेपरेटर है। आपको मशीन को इसी तरह से डिसेंबल करना है, अदरवाइज ये मशीन डैमेज भी हो सकता है। यहाँ पर आपका डिस्प्ले वगैरह सारा कुछ रहता है, ये टूटने का चांसेस रहता है। ये आपका बबल रिमूवर प्लस लेमिनेटर है। उस पंप को हम इसमें अटैच करते हैं। अब इसे हम थोड़ा ओपन करके देखते हैं। ये सैमसंग एज का लेमिनेटर है। इसमें आप सैमसंग एज को लेमिनेट कर सकते हैं। इसमें आप रख के इसे मोल्ड कर सकते हैं। सैमसंग एज के लिए काम आता है, स्पेशली सैमसंग के लिए। ये पोर्शन जो आप देख रहे हैं ये आपका बबल रिमूवर है, जिससे कि आपका बबल रिमूव करता है लेमिनेटिंग के दौरान किसी तरह का बबल उसमें ना रह जाए। इसमें आपका पावर केबल है, ये OCA बबल रिमूवर का प्लेट है। उसको हम इस तरह से इसको अंदर करके और यहाँ पे ऐसे रख देते हैं और इसके ऊपर एक ढक्कन रहता है। ये आपका बबल रिमूवर कंप्लीट है। अब हम इसे चालू करके देखते हैं। ये आपका मशीन चालू हो गया है और डिस्प्ले में देखिए पासवर्ड मांग रहा है जो कि डिफ़ॉल्ट पासवर्ड 708080। इसका डिफ़ॉल्ट पासवर्ड कंपनी ने सेट किया है। ये आपका मशीन ऑन हो गया। इस डिस्प्ले में आप बहुत सारे फंक्शन देख रहे होंगे। इन सारे फंक्शनों पर हमें वर्क करना रहता है जो कि आपको मैनुअल में सिखाया जाएगा। आप जब ट्रेनिंग लेने आओगे तो आपको मैनुअल में सारा कुछ बताया जाएगा। इन सारे फंक्शन के बारे में, लेमिनेटिंग के बारे में, बबल रिमूविंग के बारे में।